अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं जी आप सब लोग। होपफुली आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो जी ये मेरे रमज़ान के पहले और दूसरे दिन का व्लॉग है। यहाँ पे मेरी सुबह हुई है और मैंने अपने रूम को क्लीन अप करना था। तो सबसे पहले मैंने पर्दा पीछे करके थोड़ा सा मैंने कहा धूप आ जाए रूम में। और रात के जो है आप लोगों के कमरे को धूप लगना बहुत ज़रूरी होती है कि कुछ जर्म्स और बैक्टीरिया वगैरह ख़त्म हो जाए आपके कमरे से। तो ख़ैर यहाँ पे मैंने कमरे की चादर बिछानी थी, रूम को क्लीन अप करना था और घर को गंदा देख-देख के मुझे कुछ हो रहा था। आज रमज़ान का पहला रोज़ा था। घर में प्रिपरेशंस भी बहुत ज़्यादा करने वाली थी क्योंकि सब कुछ मैंने अकेले ने करना था। तो मेरा था कि मैं फटाफट सारे काम कर लूँ। पहले दिन मैं 9 बजे उठी थी और फिर भी मुझे पता ही नहीं चला कि कैसे सारा दिन गुज़र गया। 7 ऐसे बजे थे जिस दिन आपकी कोशिश होती है कि आप जल्दी काम कर लो, उस दिन टाइम का बिल्कुल पता ही नहीं चलता। और यहाँ पे भी आज मेरे साथ ऐसा ही हुआ था कि मैंने फटाफट कमरे में चादर बिछाई और मैं सारी रूम से चीज़ें उठा ली थी। एक टोडलर बेबी के साथ जितना मर्ज़ी बंदा काम की वाइंड अप करने की कोशिश कर ले, वो नहीं होता। और ये पहले दूसरे दिन का व्लॉग इसलिए है क्योंकि मैं एक दिन पूरा व्लॉग नहीं बना सकी क्योंकि मेरा मुझे बहुत तंग कर रही थी। और ये पहले रोज़े का शाम का टाइम है। यहाँ पे मैं इसको कुछ कार्टून वगैरह लगा के देने की कोशिश कर रही थी कि मैं फटाफट अपना काम कर लूँ, लेकिन ये लड़की मुझे बिल्कुल भी काम करने नहीं दे रही थी, बल्कि मेरा काम बढ़ा रही थी। मेरी कोशिश थी कि फटाफट मेरे सारे काम हो जाए। यहाँ पे मैंने इफ्तारी के लिए ये सारी चीज़ों की मेकिंग कर ली थी और मेरे किचन की हालत इस टाइम इतनी गंदी थी। मैं बस थोड़ा-सा व्लॉग जो है ना बनाया था। किचन में इतने ज़्यादा बर्तन हो गए थे, मैंने कहा बस फटाफट काम कर लूँ। इफ्तारी के टाइम इतना मेस हो जाता है ना कि आपको पता ही नहीं चलता और टाइम यहाँ पे भाग रहा था। मैंने कहा मैं फटाफट काम कर लूँ क्योंकि एक हाथ पे मोबाइल और एक हाथ पे काम नहीं हो सकता। और यहाँ पे मैंने नमाज़ भी पढ़नी थी असर की, तो मैंने कहा मैं पहले नमाज़ पढ़ लूँ फिर अपना बाकी का व्लॉग कंटिन्यू कर लेती हूँ। ये दिन तो पता नहीं कैसे जैसे करके रमज़ान का पहला दिन गुज़रा था क्योंकि पता ही नहीं चला कि सारा दिन कहाँ पे शुरू हुआ। और टाइम इतनी जल्दी-जल्दी गुज़र रहा था ना, जब आपको जल्दी हो ना तो टाइम भी बहुत जल्दी गुज़रता है, आपको पता ही नहीं चलता। रमज़ान आता तो थोड़े टाइम के लिए है, लेकिन सारी रूटीन जो है एक दफ़ा वाक़ई डिस्टर्ब हो जाती है और पता चल जाता है। ख़ैर यहाँ पे ना इफ्तारी के बाद मैंने किचन वगैरह साफ़ करना था, तो मैंने कहा पहले मगरिब की नमाज़ पढ़ लूँ। और यहाँ पे मुझे किचन में इतना ज़्यादा काम था, समझ ही नहीं आ रही थी कि रूटीन कैसे सेट होगी, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह रूटीन सेट हो ही जाती है। रात को सोने से पहले मैंने एक दफ़ा फिर अपने रूम की चादर बिछा ली थी क्योंकि चादर बहुत ज़्यादा गंदी हो गई थी। मेरा ने बिस्किट वगैरह गिरा दिया था इसके ऊपर। यहाँ पे रात के 11 बजे मुझे टाइम मिला था फ्री होने का, तो मैंने कहा यहाँ पे मैं फ्री हो जाऊँ। और यहाँ पे अगर आप मेरा की आवाज़ को भी मिस करें तो उसको भी सुन लें। तो ये नेक्स्ट मॉर्निंग का व्लॉग है। तो यहाँ पे मैं उठी थी, यहाँ पे फिर सहरी का टाइम हो रहा था क्योंकि मैंने सारा दिन व्लॉग नहीं बनाया था। इफ्तारी की, हाँ जी, इफ्तारी की प्रिपरेशंस वगैरह मैं कर रही थी। यहाँ पे आज के मेन्यू में मैंने दही भल्ले बनाए थे, पकोड़े फ्राई हो रहे थे, सालन मैं बना चुकी थी और रोल समोसे मैं फ्राई कर चुकी थी। रोल समोसे मैंने फ्राई कर लिए थे और किचन में जो है सारी इफ्तारी वगैरह बना के मैं फ्री हो गई थी। आप लोगों ने इसकी आवाज़ को इग्नोर करना है क्योंकि व्लॉग मैंने एडिट करना है और ये कोई दिन में 5वीं दफ़ा जब भी मैं व्लॉग एडिट करने बैठती है कोई ना कोई काम ज़रूर कर देती है। उसके साथ साथ मैंने यहाँ पे सैंडविचेस बनाए थे और रात के टाइम मेरे कमरे की हालत ये थी, मैंने अपने हस्बैंड के कपड़े भी प्रेस करने थे, अपने भी करने थे और सारा काम मेरे ऊपर था। और मैं इतना ज़्यादा उस टाइम रो रही थी और ये मुझे तंग कर रही थी इतना ज़्यादा, मुझे इस पर बहुत गुस्सा आ रहा था। मैंने ये सोचा कि अल्लाह ताला ने ज़िंदगी में बहुत से लोगों को इन चीज़ों से महरूम रखा हुआ है, तो जी ये चीज़ें ना हो तब भी आप लोग कुछ नहीं हो। खैर ये दिन तो गुजारना ही था। मैंने जैसे-जैसे करके ये काम अपने सारे ख़त्म किए और रात को मैंने थोड़ी देर के लिए बाहर जाना था क्योंकि मुझे कुछ काम था। फिर मैं और इसके पापा हम लोग बाहर चक्कर लगाने के लिए चले गए थे और यहाँ पे मैं वीडियो बना रही थी और यहाँ पे रात के तकरीबन 11 बज रहे थे। मैंने नमाज़ भी पढ़नी थी और तराबियाँ भी पढ़नी थी। बाहर जाके भी मुझे यही था कि मेरा ये काम रहता है, ये काम रहता है, ये काम मैंने करना है। उसी कोशिश में मैंने जो है ना बहुत सी चीज़ें जो है ना मुझे बाहर जाने का मज़ा ही नहीं आया। खैर बाहर जाके मैंने फिर मेरा के लिए सैंटी ली, एक बिस्किट लिया अपने लिए, वहाँ पे पैसे वगैरह दिए और फिर मैं वापस घर आ गई थी। और घर आके मैंने नमाज़ पढ़ी,
तरावियाँ पढ़ी। और रमज़ान एक ऐसा महीना होता है जिसमें रूटीन तो डिस्टर्ब होती है, लेकिन इस महीने में आप लोग जितने नेकियां कर सकते हो किया करो। और यहाँ पे पैम्पर वगैरह मेरे के मैंने ड्रॉअर में सेट किए है, क्योंकि मैंने अपने साइड टेबल की ड्रॉअर में मेरे की चीज़ें सेट की हुई हैं कि मुझे मुश्किल ना हो। और क्योंकि रात को अक्सर चेंज करना पड़ता है इसका डायपर, तो पास से ही पड़ी हुई चीज़ें मिल जाएँ वो सब मैंने आगे किया। और अपने कपड़े वगैरह जो समेटे हुए थे वो किए। इसके पापा के कपड़े प्रेस करने थे, क्योंकि उन्होंने सुबह ऑफिस जाना था। एज़ यूजुअल रमज़ान में थोड़ी सी रूटीन जो है आपकी हेक्टिक हो जाती है, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, आपको एडजस्ट करना पड़ता है। उसके बाद भी मेरे यहाँ पे 2 पार्सल्स आए हुए थे, एक 618 का था और एक 500 समथिंग का था। सबसे पहले हम लोग 618 वाले पार्सल में देख लेते हैं। उसके अंदर ये था, नेल्स थे जो मैंने शिप हो के आए थे। मैं वीडियो लगा दूँगी कि मैंने कहाँ से मंगवाई थी, किस तरह के स्टोर से मंगवाई थी। तो वो नेल्स ये थे, आप लोग देख लीजिएगा, पिक्चर भी अटैच कर दूँगी। जैसे आजकल 2 in 1 नेल्स चले हुए हैं, ये वो थे। और उसके बाद जी नेल्स इस तरह के थे, इसके साथ इसकी एसेसरीज़ थी। नेक्स्ट पर 585 का पार्सल था, 585 रुपीज़ का पार्सल था जो मैंने मेलामाइन ट्रे मंगवाई थी। आजकल दराज पे बहुत ज़्यादा वायरल है, तो ये मंगवाई थी। मैंने कहा था रमज़ान में इसमें डिशेस बना के तो रखूँगी, खैर आइंदा आप लोगों को मेरे ब्लॉग में ये चीज़ें नज़र आएंगी। तो एज़ यूजुअल मेरी फिर यहाँ पे रूटीन जो है, शाम हो गई थी, मैंने नमाज़ वगैरह पढ़ी। दोपहर के टाइम नमाज़ वगैरह पढ़ के कपड़े वगैरह चेंज वगैरह करके मैंने अपने सारे जो रिमेनिंग काम थे उनको ख़त्म किया। आगे वीडियो और फ़ोटो अटैच कर रही हूँ, आप लोग देख लीजिएगा नेल्स और ट्रे की।